अस्सलाम वालेकुम। सबको रमज़ान शरीफ की मुबारक हो। आज मैं आपके लिए आलू बुखारे की चटनी की रेसिपी लाई हूँ। आलू बुखारे की चटनी बनाने के लिए हमें इसे 2-3 घंटे पहले भिगो के रखना पड़ता है। पहले इसे अच्छी तरह से वॉश कर लें। उसके बाद एक बाउल में पानी डाल के इसे 2 घंटों के लिए या 3 घंटों के लिए रख सकते हैं। भिगोने के बाद आप इसे एक पतीली में पानी डाल के आलू बुखारे को उसमें डाल दें और चूल्हा जलाएं। आलू बुखारे को डालने के बाद फिर इसमें 3 स्पून शक्कर डाल दें। इसके साथ ये सुरख मिर्च 1 स्पून, नमक और साथ धनिया पाउडर और काली मिर्च। इसके साथ ही ये फूड कलर, ऑरेंज कलर का, जो भी कलर आप पसंद करते हैं, रेड हो तो। इसके साथ फिर आपने ये 1 बाउल चीनी का डालना है। 25 मिनट तक तकरीबन आपने इसे पकाते रहना है तेज़ आंच पे। इसके बाद आपने इसमें सिरका डालना है 2 स्पून और पकाते रहें मुसलसल। 20-25 मिनट तक आपने पकाना है इसको। अब देखें ये इतनी देर बनाने के बाद चटनी तैयार हो गई है। 25 मिनट के बाद ये चटनी बिल्कुल तैयार हो गई है। आप देख रहे हैं आलू बुखारा बिल्कुल साबुत है, ये टूटा नहीं है। इस चटनी को आप पूरे रमज़ान शरीफ पूरा 1 महीना आप इस्तेमाल कर सकती हैं। जो भी चीज़ खाएं, जैसे चना चाट बनाएं, कोई भी डिश बनाएं, उसके साथ आप इसको यूज़ कर सकती हैं।